हेलो गाइस, तो आज हम अपनी बाइक में डालने वाले हैं ये 3M का इंजन प्लस, जो कि 20,000 या 30,000 किलोमीटर में मैं डालता हूँ हर बाइक से। काफ़ी मतलब जो एक बोल सकते हो, जो भी इंजन की गंदगी होती है या बहुत माइनर से पार्टिकल्स होते हैं वो इससे निकल जाते हैं। तो आज मैं जैसे कि सर्विस कराने वाला हूँ, तो आज मैं पहले सर्विस के पहले ये डालूँगा इंजन प्लस, देन सर्विस कराने जाऊँगा। ओके गाइस, मिलते हैं बाकी नेक्स्ट वीडियो में।